हेलो गाइस, तो मैं बनाने वाली हूँ आज कढ़ाई चिकन। और कढ़ाई चिकन बनाने के लिए हमने चिकन को वॉश किया, उसके बाद मैंने प्याज को स्लाइसेस में कट करके इसमें ऐड किया है। और इसके बाद मैंने काली मिर्च ऐड किया है। इसमें काली मिर्च ऐड करने के बाद मैंने धनिया पाउडर ऐड किया है। धनिया पाउडर के बाद मैंने गरम मसाला ऐड किया है। उसके बाद मैंने चिकन मसाला लिया है। उसके बाद अदरक लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट है। उसके बाद नमक और हल्दी डाला है। उसके बाद हम इस सब को मिला लेंगे बैटर को। और मिलाने के बाद हम इसमें कढ़ाई को चढ़ाएंगे। और कढ़ाई चढ़ाने के बाद जब इसमें तेल डालेंगे कढ़ाई गर्म होने के बाद, और उसके बाद हम इसमें जीरा डालेंगे 1 चम्मच के करीब। वो चटकने के बाद हम सारे टेक्सचर को इसमें डाल देंगे और उसके बाद हम मिला लेंगे और इसको 15 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। और उसके बाद आप आलू भी डाल सकते हैं। आलू के बिना तो बहुत ही अधूरा है चिकन। और उसके बाद हरा धनिया के साथ सर्व कर सकते हैं इसको।